भारत इस समय मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट पर फोकस कर रहा है। राफेल और यूरोफाइटर टाइफून पहले ही कंपटीशन में बने हैं। इस बीच अमेरिकी कंपनी बोइंग ने अपना ऑफर दिया है। बोइंग ने कहा कि हमसे नया F-15EX फाइटर जेट लीजिए। कम कीमत पर ज़्यादा ताकतवर फाइटर जेट मिलेगा। साथ ही भारतीय वायुसेना इसमें अपने हथियार लगा सकती है। हमारे हथियारों को लगाने की बाध्यता नहीं होगी। बोइंग ने यह भी कहा है कि भारत के भौगोलिक स्थितियों और ज़रूरतों के हिसाब से फाइटर जेट में तब्दीली भी की जा सकती है। जिस तरह की ज़रूरत भारत को होगी, हम वैसा बदलाव फाइटर जेट में कर देंगे। ये बदलाव एवियोनिक्स, सेंसर्स या कम्युनिकेशन सिस्टम में किए जा सकते हैं। साथ ही हथियार लगाने वाले हार्ड पॉइंट्स को भी भारतीय हथियारों के हिसाब से बदला या नया किया जा सकता है। ये ऑफर भारत सरकार के लिए बहुत ही अट्रैक्टिव है। पहले जानते हैं इस विमान की ताकत। हाल ही में बोइंग कंपनी ने अपने इस फाइटर जेट की स्पीड को बढ़ाया है। पहले यह मात्र 3000 किलोमीटर प्रति घंटा की अधिकतम गति से उड़ान भर सकता था, लेकिन अब यह बढ़कर 3704 किलोमीटर प्रति घंटा हो चुकी है। इस जेट को एक या दो पायलट मिलकर उड़ाते हैं। आकार में यह काफी बड़ा है। 63.9 फीट लंबे जेट का विंगस्पैन 42.9 फीट है। 18.6 फीट ऊंचे इस विमान का खाली वजन करीब 15,694 किलोग्राम रहता है। अधिकतम टेकऑफ वजन यानी हथियारों से लैस होकर उड़ान भरते समय इसका वजन करीब 36,741 किलोग्राम होता है। इसमें जनरल इलेक्ट्रिक के 2 इंजन लगे हैं, जो इसे 131 किलोन्यूटन की ताकत देते हैं। F-15EX की कॉम्बैट रेंज 1272 किलोमीटर है। अगर फेरी रेंज की बात करें तो यह 3 एक्सटर्नल फ्यूल टैंक्स के साथ 3900 किलोमीटर तक उड़ान भर सकता है। यह अधिकतम 60,000 फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। यह 50,000 फीट प्रति मिनट की गति से सीधी उड़ान भर सकता है। इसमें फिलहाल 20 mm की एक कैनन लगी है, जो प्रति मिनट 500 गोलियां दागती है। इसके अलावा इसमें 23 हार्ड पॉइंट्स हैं, यानी हथियारों का पूरा जखीरा लगा सकते हैं। ये हार्ड पॉइंट्स विंग्स पाइलॉन के नीचे, फ्यूसलेज पाइलॉन, बॉम्ब रैक्स के नीचे रहते हैं। इस जेट में आप 12 मिसाइलें लगा सकते हैं, यानी हवा से हवा में मार करने वाली 3 तरह की मिसाइलें। इसके अलावा हवा से सतह में मार करने वाली 3 मिसाइलें और 2 तरह के बम लगाने की सुविधाओं से लैस है। इसमें रेथियॉन का राडार लगा है, टारगेटिंग पॉड्स हैं, काउंटर मेजर सिस्टम लगाए गए हैं। अगर राफेल से तुलना करें तो F-15EX फाइटर जेट आकार में बड़ा है। यह भारतीय वायुसेना के Su-30 MKI के बराबर ताकत, रेंज और स्पीड वाली क्षमता रखता है। Su-30 MKI में फिलहाल 22 तरह के हथियार लगाने की क्षमता है, जिसमें हाइपरसोनिक हथियार भी शामिल हैं।